वेलकम डियर स्टूडेंट्स, दिस इज़ इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद स्कूल साहिवाल कैंपस ऑनलाइन लेक्चर्स ग्रेड वन साइंस यूनिट नंबर 8 लेसन नंबर 1 मैटर एंड मिक्सचर्स लेक्चर नंबर 1 पेज नंबर 89 टिल पेज नंबर 92। What is matter? The tasks that we are going to discuss in this lecture are What is matter? What are solids, liquids and gases? Dear students, before we begin, you all are requested to make sure that you have your science books, classwork and homework notebooks, complete stationery available with you and please listen to the teacher carefully and follow all the instructions. Dear students, please open your book, page number 89, and write date and day on the top in the given format. So first we will discuss about matter. What is matter? Matter is all around us. Matter is what all things are made of. हमारे इर्द गिर्द तमाम तरह मौजूद चीज़ें matter हैं और इर्द गिर्द मौजूद तमाम तर चीज़ें मैटर की बनी हुई हैं। अगर हम मैटर की डेफिनेशन को सिंपली देखें, सो मैटर इज़ द थिंग दैट टेक्स अप स्पेस, ऑक्यूपाई स्पेस एंड हैव वॉल्यूम। वो चीज़ जिसका अपना कोई हुजम हो, वॉल्यूम हो, या जो जगह घेरती हो, उसे हम मैटर कहते हैं। इफ़ यू टेक अप द एग्जाम्पल ऑफ अ चेयर टेक्स अप स्पेस एंड इट हैज़ इट्स ओन वॉल्यूम, सो दिस इज़ मैटर। If you take example of your book is also a matter. It has some volume and it also takes up space. So the book that you are reading is made up of matter and the air around you is made up of matter. As air is a mixture of gases, gases takes up space and they have their own volume. So this is also example of matter. मटेरियल्स लाइक वुड, मेटल, प्लास्टिक एंड वूल आर मैटर, यानी हर तरह का जो भी मटेरियल है, चाहे वो लकड़ी है, कोई मेटल है, कोई प्लास्टिक बॉटल आप ले लें या आप रुई को देख लें, तो ये सब चीज़ें हैं जो हैं ये मैटर हैं, क्योंकि तमाम तर चीज़ें अपना वॉल्यूम रखती हैं और तमाम तर चीज़ों को रखने के लिए जगह की ज़रूरत है या तमाम चीज़ें जगह घेरती हैं। There are three kinds of matter are solids, liquids and gases. So first we will discuss about the matter and now we will discuss that there are three kinds of matter, solids, liquids and gases. अब ऊपर जो मैंने आपको examples बताई थी उनमें chair की अगर example लें, book की example लें, तो ये solid हैं, ये ठोस चीज़ें हैं। अगर हम प्लास्टिक बॉटल की एग्जांपल लें तो वो भी एक सॉलिड है, लेकिन अगर हम वाटर की एग्जांपल लें तो वाटर लिक्विड में आ जाता है। If you have example of a cup of tea, तो वो भी liquid में आ जाएगा। And if you take up the example of air, हमने air की example discuss की, वो हमारे पास क्या है, mixture of gases है, gaseous form है, लेकिन वो भी matter है। अब इसी तरह से अगर हम water vapors की बात करें, तो water vapors जब gas की form में होते हैं, steam की form में होते हैं, तो वो gas होते हैं, लेकिन जैसे ही वो condense हो जाते हैं, तो वो liquid में change हो जाते हैं। So these are the types of matter, solid, liquids and gases. Look at the pictures. First picture, that is basically a building block or toys, is a solid. It is made up of solid material. Second one, the air in bubbles is a gas. So you make up bubbles, so the air that is filled up in a bubble is basically a gas. The air that is filled up in balloons is also gas. Milk is a liquid. If you take up the example of a glass of milk, so the milk that is in the glass is liquid and glass itself is a solid. So first we will discuss in detail about solids. Solids are one kind of matter. Matter ki kind jo hai pehli use hum solid kehte hain. Solid keep their shape. सॉलिड्स की अपनी एक शेप होती है। अगर आप चेयर की एग्जांपल लेते हैं, एक चेयर है, उसकी अपनी एक शेप है। अब उसको जहाँ पे भी रखेंगे वो चेयर की शेप वैसी ही रहेगी। इट कैन नॉट चेंज इट शेप
अ टेबल इज़ अ सॉलिड, यू कैन मूव द टेबल, इट स्टिल कीप द सेम शेप. अगर आप टेबल को एक जगह से दूसरी जगह मूव करते हैं तो उसकी शेप पर कोई फ़र्क नहीं आता. आप उसको जहाँ भी रखेंगे उसकी शेप वैसी ही रहेगी. तो ऐसे ऑब्जेक्ट्स जो अपनी शेप रिटेन रखते हैं या अपनी शेप को सेम रखते हैं उन्हें हम सॉलिड कहते हैं. सो दीज आर टू एग्जाम्पल, आर टेबल इज़ अ सॉलिड एंड द बिल्डिंग ब्लॉक्स आल्सो सॉलिड. आप उनको जहाँ पर भी रख दें, आप उनको जिस भी फॉर्मेशन में आप उन्हें प्लेस करें, चाहे आप उन बिल्डिंग ब्लॉक्स से कुछ भी आप बना लें, आप एक हाउस बना लें, आप एक सीढ़ी बना लें, आप कुछ भी उनसे अगर बनाएंगे तो उनकी शेप जो है वो सेम रहेगी. सो दीज आर बेसिकली सॉलिड्स. नाउ विल डिस्कस अबाउट लिक्विड्स. लिक्विड्स आर काइंड ऑफ मैटर. लिक्विड्स क्या हैं? हमारे पास काइंड्स ऑफ मैटर हैं, यानी कि मैटर की दूसरी जो फॉर्म है या काइंड है उसको हम लिक्विड कहते हैं. लिक्विड्स टेक द शेप ऑफ देयर कंटेनर. अब लिक्विड क्या करते हैं, इनको जिस भी कंटेनर में हम डालेंगे वो उसकी शेप को इख्तियार कर लेंगे. यानी कि लिक्विड जो है वो उसमें फ्लूइडिसिटी होती है, वो फ्लो कर सकता है लिक्विड. और आप उसको चाहे ग्लास में डालेंगे तो वो ग्लास की शेप ले लेगा. आप उसे किसी जग में डालते हैं तो वो जग की शेप ले लेगा. अगर आप उसे किसी रेक्टेंगुलर जो बाउल है उसमें डालें तो वो उसकी शेप ले लेगा. एंड सिमिलरली अगर आप उसे किसी सर्कुलर बॉल में या किसी राउंड बाउल में डालते हैं तो वो उसकी शेप ले लेगा. अब यहाँ पर आपके पेज नंबर 91 पे जो एग्जांपल दिखाई गई है, द लिक्विड टेक्स द शेप ऑफ इट्स कंटेनर. दो कंटेनर्स दिखाए गए हैं, एक आपके पास फ्लास्क दिखाई गई है तो लिक्विड ने फ्लास्क की शेप ले ली है. सेकेंड में आपके पास एक फ़िश बाउल दिखाया गया है तो वहाँ पर अब फिश बाउल जो है वो थोड़ा सा राउंड है तो वाटर जो है वो भी हमें इसी तरह लग रहा है जैसे वो राउंड इन शेप है. क्योंकि लिक्विड्स की अपनी कोई शेप नहीं होती, ये कंटेनर जिसमें इन्हें डाला जाता है उसकी शेप को ये इख्तियार करते हैं. वाटर इज़ अ लिक्विड, यू कैन पुट वाटर इन टू अ फिश बाउल एंड इट कैन टेक द शेप ऑफ दिस फिश बाउल. द नेक्स्ट इज़ गैसेस. गैसेस आर अ काइंड ऑफ मैटर. अगर हम गैस की बात करें तो ये थर्ड काइंड ऑफ मैटर है. गैस टेक द शेप ऑफ देयर कंटेनर. जिस तरह से हमने लिक्विड्स की बात की कि वो भी कंटेनर की शेप जो है उसको जो है अपने उसमें चेंज हो जाते हैं, इसी तरह जो गैसेस हैं इनकी भी अपनी कोई सर्टन शेप नहीं होती, बल्कि इन्हें जिस कंटेनर में डाला जाता है ये उसके जैसी शेप में चेंज हो जाते हैं. गैस फिल्स दीज बलून्स. इफ़ यू लुक एट पिक्चर नंबर पेज नंबर 92, पिक्चर्स आपके पास दिखाई गई हैं. बलून्स जो हैं उनमें गैस फिल की गई है तो अब जो गैस है या जो एयर है उसने इन बलून्स की शेप जो है उसको ले लिया है. द एयर वी ब्रीद इन अ गैस, इट इज़ ऑल अराउंड अस. हमारे इर्द गिर्द जितनी भी हवा मौजूद है वो सारी की सारी गैशियस फॉर्म में है. अब वो किसी कंटेनर में नहीं है तो उसके पार्टिकल्स जो हैं वो पूरे इन्वायरमेंट में हमारे इर्द गिर्द हर जगह पर रैंडमली मूव कर रहे हैं. ओके स्टूडेंट्स, नाउ यू हैव टू राइट डाउन द इंडेक्स बिफोर यू स्टार्ट योर वर्क. राइट डाउन सीरियल नंबर, डेट, टॉपिक दैट इज मैटर एंड मिक्सचर, लेसन नंबर 1. नाउ राइट द डेट डे in the given format and write the answers of these questions on your notebook. What is matter? So question number 1 is that what is matter? So matter is what all things are made of. Question number 2, what is solid? Solid kya hai? Solid are one kind of matter and solids keep their shape. Solid matter ki kind hai aur inki apni shape hoti hai. What is similar between liquids and gases? Liquids and gases में क्या चीज़ similar है? अभी हमने lecture में discuss किया कि ना तो liquids की अपनी कोई shape होती है, they retain the shape of the container, and similarly for the gases, they also do not have their own shape, they retain the shape of the container. So we can write that liquids take the shape of their container and gases take the shape of their containers too. Okay students, now you have some homework. Open up your diary. Write date, subject, and then write down your diary. Do page number 88 on your book. So you have page number 88 on your book. 3 questions are given. The first question is that circle the object that is strong and solid. तो आपने इन तीनों pictures में देखना है कौन सा object solid है और strong है. हमने lecture में तीनों states of matter को discuss किया. अब आपके लिए ये questions करना बहुत ज़्यादा easy होगा. Look at the picture after the boy cuts shape
एंड दे स्टिल पेपर टॉक एज अ क्लास. अब यहाँ पर आपने क्या करना है, आपने ये देखना है कि बॉय जो है वो पेजेस को काट रहा है, बट आफ्टर द बॉय कट्स द शेप आर दिस स्टिल पेपर, क्या वो स्टिल पेपर ही हैं, कटिंग के बाद भी पेपर ही हैं, उनकी जो स्टेट ऑफ मैटर है उसमें तो कोई चेंज नहीं आया, आप ये डिस्कस करेंगे. एंड क्वेश्चन नंबर 3 इज दैट सर्कल व्हाट यू कैन मिक्स इन अ बाउल एंड ईट फॉर ब्रेकफास्ट. आप बाउल में क्या चीज़ मिक्स कर सकते हैं, 3 पिक्चर्स हैं, जूस, मिल्क एंड आपके पास कुछ जो है वो फूड दिखाया गया है, तो आपने ये बताना है कि आप इनमें से किस चीज़ को मिक्स कर सकते हैं ब्रेकफास्ट के लिए, आप उसको सर्कल करेंगे. डू क्वेश्चन नंबर 2, 4, 5, 8, 9, 11, 12, 13 ऑफ लेसन नंबर 1. सो यू हैव टू डू दिस क्वेश्चन आंसर्स एंड लर्न ऑल द इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स ऑफ दिस लेक्चर. सो द क्वेश्चन 2, 4, 5, 8, 9, 11, 12 एंड 13 आर बेसिकली बुक वर्क. सो यू हैव टू डू दिस बुक वर्क क्वेश्चन. दीज आर सम सॉर्ट ऑफ एक्टिविटीज, यू हैव टू डू दैम एंड यू विल हैव अ लॉट ऑफ फन वाइल डूइंग दीज वर्क. So, okay students, this is end of the lesson. And if you find any difficulty regarding this lesson, you can ask us on WhatsApp number. For that, you have to mention your name, grade, subject, lecture number, and lesson number. Allah Hafiz.